Today I am going to discuss regarding emergence challenges in pediatric nursing. Emergence challenges kya hoga? Upcoming challenges. Okay, as per the book I am going to discuss regarding the emergence challenges. Okay, there is upcoming challenges. Already we know that right now we are also having the one challenges. What is that? That is COVID-19. Okay, let's start the topic. What is introduction? You can see changing trends and changing attitude towards care of children that leads to challenges in pediatric nursing. Okay, new changes. Okay, new trends. Okay, new implementation in the clinical settings. Okay, हमने new changes clinical settings में आएगा. That will be causes what challenges for pediatric nurses. Okay, in this topic we are going to discuss what are the future challenges that is currently facing challenges of pediatric nurses. Okay, as you can see, first emergence challenges is medical specialty and super specialty of pediatric care need specialized education and training of pediatric nurses. Okay, new challenges in the sense you know that in a hospital में तो देखने के लिए हमको क्या मिलेगा? Pediatric department specialized area होता है. उधर you can see that pediatric ICUs, neonatal ICUs, okay, pediatric ward, okay, and nurseries. Okay, you can see there. अब उस टाइम क्या होगा? ये specialized nurses is need for वो specialized department. Okay, neonatal area, okay, neonatal ICUs में क्या होगा? The nurse is needed special training for to handle the equipments and handle the neonates. Okay, what are the incubator, radiant warmer, okay, and ventilators. Okay, how to handle, the nurses should know. Okay, and what are other equipments or department mein hoga unko handle karna, nurses ko pada hona. Isme they need the specialized education and they should know toward how to do intubations. Okay, what are the things is needed for intubation, okay, and extubation. Okay, and these are the things they need. Okay, and next you can see another challenge is increasing number of HIV innocent children. Okay, that is also creating the problems in the pediatric care. Okay, HIV infected children. That is that if a mother is HIV infected, sometimes it chances to get a neonate also, newborn baby also. Other than that also you can see HIV infected children. That is the number of HIV infected children that is increasing nowadays. Okay, that also that time the nurses, pediatric nurses needed specialized education for to handle the particular type of children. Okay, particular children. Okay, that they need specialized education how to handle that infected HIV infected children. Okay, and next you can see increasing number of psychological problem among children. The psychological problem that is in stress and frustration, depression in children. Okay, pediatric children. Okay, that is a neonate, infant, pediatric. Why it is happening? Unhealthy competition. Parents, they are comparisoning with the other children. And unhealthy competition kya hoga? The education field mein to because that students ka beech mein and a competition ho rahe. If they fail at an exam and if they fail in any other competitions, okay, any other things, what they are getting? They are getting the depressions. Okay, the child is getting depression. Okay, another thing is comparison. Okay, parents are comparing the children of one family to another family and the proper student of the class to lower student of the class. That is what is happening. They are feeling the depression. Okay, and next you can see single parent. Okay, when divorced parents. Okay, divorced parent over they are getting only from particular mother, otherwise father ka attention hoga. Uska wajah se what is happening? The baby, child is getting what? The depression and same isolation from the society. Okay, and as you can see, family disruption called for special attention for pediatric nursing child care. इसलिए क्या करना पड़ेगा? Pediatric nurses को क्या होगा? ये family disruption का वजह से इतना problem बच्चे में होने के लिए pediatric nurse को क्या होगा? They have to know about the things. Why the child is depressed? Why the child is not active in anything? Okay, any activities? Okay, the nurse is needed. A specialized education for this counseling, pediatric counseling and parenting also. Okay, next you can see ethical decision making and ethical dilemmas about issues. Okay, ethical decision making ka bolte hain, we are getting the conflicts. The two issues hone ke liye kaise
डिसीजन ले सकते हैं. इश टू सिटी सी दैट पीडियाट्रिक केयर में रेफ्यूजल ऑफ ट्रीटमेंट, द चाइल्ड इज रेफ्यूजिंग द ट्रीटमेंट. अभी उसने बड़े साहब ने हमको क्या डिसीजन लेना है, उसमें क्या होगा, पीडियाट्रिक नर्सेस गेटिंग द कंफ्यूजन, क्या करना है, बेबी पेशेंट इज नॉट टेकिंग द मेडिकेशन, उसमें हम लोग को क्या करना है, नहीं करना है ना, दैट क्या होगा, डिसीजन मेकिंग कॉन्फ्लिक्ट पीडियाट्रिक नर्स में होता है. नेक्स्ट यूथनेशिया. यूथनेशिया मतलब मर्सी किलिंग. मर्सी किलिंग मतलब क्या होगा, हम लोग बेबी चाइल्ड इज गॉट एनी प्रॉब्लम एंड अदरवाइज ब्रेन डेथ, ओके, अदरवाइज एनी अदर कंजेनाइटल प्रॉब्लम, ओके, बर्थ इटसेल्फ बेबी हैज कंजेनाइटल प्रॉब्लम, ओके, उसमें क्या होगा, अगर डाउन सिंड्रोम एनीथिंग एनी प्रॉब्लम होने के टाइम क्या होगा, उनको यूथनेशिया देने के लिए वो डॉक्टर हैज सेड एज पर द पेरेंट्स रिक्वेस्टेशन. अब उसने क्या करना है, नहीं करना है, ओके, दैट द नर्स इज गेटिंग इन द कॉन्फ्लिक्ट. एंड नेक्स्ट इज प्रोलोंगेशन ऑफ लाइफ, ओके, हाउ टू कंटिन्यू द लाइफ, ओके, मतलब बेबीज इन क्रिटिकल सिचुएशन अदरवाइज कंजेनाइटल प्रॉब्लम्स होगा, ओके, उसने बोला लाइफ लॉन्ग मे बी दैट डिजीज विल बी विद दैट पर्टिकुलर चाइल्ड. अब उसने के लिए क्या करना पड़ता है ना, क्या करेगा, ओके, उसके लिए हम लोग पीडियाट्रिक नर्सेस गेटिंग इन द कॉन्फ्लिक्ट. एंड नेक्स्ट इज प्री नेटल जेनेटिक स्क्रीनिंग, ओके, प्री नेटल जेनेटिक स्क्रीनिंग होगा मैरिज से पहले, हम लोग क्या करेगा, जेनेटिक काउंसलिंग पेरेंट्स को देते हैं. हम लोग बोलते हैं ना सेम ब्लड रिलेशन पीपल डोंट मैरी, है ना, क्यों मैरी क्यों नहीं करने के लिए क्यों बोलते हैं, बिकॉज दैट विल बी कॉसेस प्रॉब्लम्स इन द चिल्ड्रन, है ना, मतलब डाउन सिंड्रोम्स होगा, एनी अदर एंड क्रोमोसोमल अबनॉर्मैलिटीज होने में चांसेस होते हैं. अब उसके लिए हम लोग क्या देना पड़ेगा, प्री नेटल जेनेटिक काउंसलिंग, ओके, पेरेंट्स को, मैरिज एलिजिबल कपल पेरेंट्स को हम लोग क्या करना पड़ेगा, काउंसलिंग देना पड़ेगा. उसके लिए भी क्या होगा, पीडियाट्रिक नर्सेस को एक चैलेंज होता है ना, दे विल एक्सेप्ट और नॉट, है ना, हाउ वी कैन एबल टू एक्सप्लेन दिस थिंग्स टू द पेरेंट्स. एंड नेक्स्ट इज अबॉर्शन. अबॉर्शन आपको पता है, पीडियाट्रिक मतलब एडोलेसेंट एज में कैन सी इवन अबॉर्शन, ओके, बेबी द व्हाट द वुमन द चाइल्ड इज गॉट प्रेग्नेंट, अब उसके दे आर नॉट मैरिड, द चाइल्ड इज नॉट मैरिड, ओके, दैट आई व्हाट आई हैव टू डू. But normally the people, doctor will be suggested for the abortion, you know, before marriage, the anyone, you know, it's got pregnant, that time doctor is suggesting for abortion. So first thing what we have to do, that time the pediatric nurse is getting in the ethical dilemmas. मतलब ethically हम लोग सोचने के लिए क्या होगा, abortion is not sin, you know, we are killing in the one life. But what happened? Okay, that time the pediatric nurse is getting in the what conflict. Okay, what we have to do? Up that time also this type of ethical dilemmas also is can see in the pediatrics. Okay, that is the nurses needed more education to handle the this type of problems, and we have to give confidence to make the decision in the after the situations. Okay, next you can see in vitro fertilization IVF treatment. Up the IVF treatment, हम लोग अब देखो mother IVF treatment. Okay, IVF treatment also how to do, कैसे करना है, क्या करना है, ना उनकी बेबी क्या होगा, they are having any conflict, it's good or it's a normal procedure, no, it's a good thing or not. Okay, IVF आप लोग कब कर देंगे, normally the woman is not pregnant, है ना, normally woman pregnant नहीं होने के दिन क्या होगा, doctor will be suggest for IVF, the test tube, okay, test tube baby, है ना, that's the end of test tube. बेबी टेस्ट ट्यूब डिलीवरी में बेबी हम लोग बोलते हैं ना, मैं आई वी एम बोलते हैं, इनविट्रो फर्टिलाइजेशन है, टेस्ट ट्यूब में हम लोग क्या हुआ फर्टिलाइज करेगा, उसके बाद मदर को वोम में हम लोग उनको इम्प्लांट करते हैं, तो क्या नॉर्मली नहीं होते हैं, हम लोग आर्टिफिशली कर मदर का वोम में इम्प्लीमेंट करते हैं. वो ये प्रोसीजर इस क्या है, इसका लॉजिक क्या है, व्हाट इज दिस गुड और नॉट, दैट इज pediatric nurses also getting in the conflict. And next is allocation of social versus medical resources. Okay, I'm know how to allocate, you know, how to distribute the medical resources to the public also. Next is right of children in healthcare research. Okay, I'm know healthcare research mein how to follow, you know, how to do that, how to maintain that right of children, that there that time also what is happening, the pediatric nurses also getting in the conflicts. Okay, next we can see moral dilemmas.
for pediatric nurses arise from our conflicts about treatment in which nurse may need to decide whether to continue to cooperate with the health team, follow the physician directions. Already हमने बोला है ethical dilemmas. Ethical dilemma हम लोग क्या बोलते हैं? Ethics related or not, है ना? इसमें ethical things or not. अब that time how to make the decision, है ना? उनके साथ हमको काम कर सकते कि नहीं, नहीं कर सकते कि नहीं, मुझे carry on कर सकते हैं, that's the thing. And here also they are saying about the moral dilemmas, morality. Okay, morality के बारे में बोल रहे हैं हम लोग. The patient is kept for abortion. Okay, otherwise any other thing, but euthanasia. अब उस टाइम पे क्या होगा? Moral dilemmas coming to the pediatric nurse. मतलब डॉक्टर्स को ऑर्डर के साथ जाना है और नहीं जाना है. वो मॉरल डिलेमा इन द सेंस ऑफ ए कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द कॉन्ट्रोवर्सियल सिचुएशन, है ना? कंफ्यूजन यार, गेटिंग द पीडियाट्रिक नर्सेस गेटिंग द कंफ्यूजन, ये करना है क्या नहीं, इसी तरह फैमिली के साथ जाना है और नहीं जाना है. ओके, नेक्स्ट यू कैन सी लीगल इश्यूज रिलेटेड टू कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट. मैलप्रैक्टिस, नेग्लिजेंस आर ग्रेट चैलेंजेस इन ऑल एरियाज ऑफ नर्सिंग प्रैक्टिस एंड ऑल्सो इन चाइल्ड केयर. अब लीगल इश्यूज आपको पता है, लीगल इश्यूज क्या होगा? लीगल इश्यूज ये होता है ना, मेडिकल लीगल इश्यूज होता है ना, हैंगिंग, अदरवाइज डोमेस्टिक डोमेस्टिक वायलेंस, चाइल्ड अब्यूज, है ना? चाइल्ड अब्यूज आपको पता है, फिजिकल अब्यूज, मतलब क्या होगा? तो चाइल्ड के अगेंस्ट क्या क्या इश्यूज होता है ना, वो फैमिलीज में द पेरेंट्स आर अब्यूजिंग द चाइल्ड, अदरवाइज पेरेंट्स आर फिजिकली इरिटेटिंग द चाइल्ड, मतलब क्या होगा? दे आर डूइंग समथिंग, है ना? दे आर ट्रीटिंग अनहेल्थी मैनर्स, चाइल्ड को अनहेल्थी वे में लोग ट्रीट कर रहे थे, क्या होगा? दैट इज ए वन लीगल थिंग. यू कैन गो विद व्हाट लीगली हमको एक्शन ले सकते हैं. ओके, अगर चाइल्ड राइट्स होता है, दे नीड दे वे हैव टू फुलफिल देयर एवरी नीड्स. ओके, अगर चाइल्ड अब्यूज आपको पता है, हम लोग फिजिकली अब्यूज किया है, है ना, फिजिकल अब्यूज, है ना, चाइल्ड को फिजिकली अब्यूज किया है ना, दैट इज ऑल्सो यू कैन सी दैट इज ऑल्सो लीगली क्या होता है, लीगल थिंग्स होता है ना. वी कैन अगेंस्ट फाइल केस, हमको कर सकते हैं. तो हॉस्पिटल में अगर पेशेंट जो है गैंग रहते रहते हैं, तो नाउ वी आर सीइंग दैट. ओके, वो आ गया तो क्या होगा, हमको क्या करना है, डिसीजन है ना, ये इन्फॉर्म कर सकते हैं ना, पुलिस को इन्फॉर्म करना है, नहीं करना है ना. हॉस्पिटल पे सम पीपल विल बी रेस्ट्रिक्ट नॉट इन्फॉर्म, है ना, बिकॉज दैट विल बी अफेक्ट योर फैमिली, इज़न्ट इट? वी आर इन्फॉर्म दैट थिंग्स टू दी पुलिस, अदरवाइज टू दी मीडिया, दैट विल अफेक्ट योर प्रेस्टीज. अब उस टाइम क्या होगा, दैट इज ऑल्सो द वन चैलेंजेस फॉर द पीडियाट्रिक नर्स, करना है नहीं करना है, हाउ टू हैंडल द सिचुएशन. And as you can see, poverty and illiteracy are two big obstacles need to overcome to improve child health. और आपको पता है लोग सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से होने के लिए क्या होगा, पॉवर्टी, है ना, पॉवर्टी मतलब गरीबी, है ना, गरीबी और अदरवाइज इलिटरेसी. ओके, इलिटरेसी होने के लिए क्या होगा, द पीपल डजंट नो टू हाउ टू टेक केयर दी चाइल्ड. ओके, अब दैट टाइम क्या होगा, कैन सी टू पोर्शन, है ना, माल नारी चिल्ड्रन को दिखेगा उस टाइम उसको हम लोग कैसे हैंडल करना है. ओके, दैट इज ऑल्सो चैलेंज फॉर पीडियाट्रिक नर्स. एंड नर्स मस्ट बी कॉन्फिडेंट एंड एंगेज टू एडवोकेट फॉर द चाइल्ड प्रोटेक्शन इन दिस सिचुएशन द हॉस्पिटल एंड कम्युनिटी. एज ए कम्युनिटी नर्स, एज ए हॉस्पिटल नर्स, हॉस्पिटल नर्स क्या करेगा, हॉस्पिटल में क्या क्या प्रॉब्लम्स होगा उस टाइम, चाइल्ड के अगेंस्ट कुछ प्रॉब्लम चल रहे थे, कुछ तो केयर नहीं मिल रहा है. ओके, दैट इज द नर्स हैज टू वर्क एज एन एडवोकेट. कम्युनिटी में क्या होगा, कम्युनिटी नर्स हैज टू वर्क. ओके, इनको कुछ कोई कम्युनिटी नर्स कैन एबल टू अंडरस्टैंड दी प्रॉब्लम इन दैट पर्टिकुलर कम्युनिटी एरिया, है ना. कोई भी मैंने बोला चाइल्ड अब्यूज होगा, है ना, फिजिकल अब्यूज ऑफ द चिल्ड्रन, इन नेग्लिजेंस, है ना, इन दिस थिंग्स एंड दे आर नॉट गेटिंग द एजुकेशन, दैट टाइम कम्युनिटी नर्स कैन एबल टू एक्ट एज एन एडवोकेट इन द कम्युनिटी एरिया. वो हॉस्पिटल नर्स को पता नहीं चलेगा, कम्युनिटी नर्स डूइंग द होम विजिट उस टाइम दे कैन एबल टू अंडरस्टैंड. टू पोर्शन, है ना, ये पॉवर्टी इलिटरेसी, वो भी कम्युनिटी नर्स को ईजिली आइडेंटिफाई होगा, उसके बाद उनको सोल्यूशन किसको कर सकते हैं, कम्युनिटी नर्स को कर सकते हैं. नेक्स्ट यू कैन सी चाइल्डहुड इलनेस लीड्स टू फ्रस्ट्रेशन एंड स्ट्रेसफुल सिचुएशन. ओके, नर्स इज ऑल्सो नीड टू एडजस्ट एंड कॉप अप विद दोस सिचुएशन एंड डेवलप टॉलरेंस ऑफ ओन फीलिंग. ओके, चाइल्डहुड इलनेस, तो बेबी एक कर रहे हो, स्पेशली फॉर
ऐसा मैं भी ना ऐसे यार बोलूँ कि बीसी कौन हो उधर दे देखने के लिए चाइल्ड और इंडिविजुअल से को बचपन से कुछ बीमारी है तो ये कैंसर है ना बचपन में कैंसर हुआ है उसके बारे से आपने द चाइल्ड इज हैविंग फ्रस्ट्रेशन और ऑटोमेटिकली देयर पेरेंट इज आल्सो हैविंग फ्रस्ट्रेशन फ्रस्ट्रेशन होने के कारण क्या नॉर्मली पीपल विल बी गुस्सा दिखाएगा अदरवाइज दे विल बी ट्राई दे विल बी अपने आप में खुद सेल्फ आइसोलेट होगा दे विल नॉट मिंगल विद दी अदर पीपल ऑल्सो है ना. अब उसके ऐसे कम्युनिटी नर्स क्या करना दे हैव टू गो एंड विजिट इसे विजिट करना पड़ता है एंड दे शुड नोट द प्रॉब्लम ओके तो पेरेंट्स विल बी रिएक्ट इन नेगेटिव वे तो ऑल्सो क्या करना पड़ेगा ऐसे पीडियाट्रिक नर्स ऐसे नर्स हैज टू कंट्रोल देयर फीलिंग तो उनको गुस्सा आ रहे होंगे ना वाओ सेम वे वी आर वी विल बी रिएक्ट मीन्स क्या होगा पीपल नॉट एबल टू डिलीवर केयर टू द पर्टिकुलर चाहिए उस टाइम हम लोग क्या करना है यहाँ पे और इमोशन हम लोग कंट्रोल में रखना पड़ेगा. ओके नेक्स्ट यू कैन सी एम्फसाइज ऑन क्वालिटी केयर इंक्रीज द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ मेडिकल नर्सिंग प्रैक्टिस रिक्वायर्ड फॉर हाईली स्पेशलाइज्ड एक्सपर्ट एंड कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिस विद स्पेशल प्रिपरेशन फॉर सुपर स्पेशलिटी एरियाज. ओके नाउ यू कैन सी देयर कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स एंड प्राइवेट सेटिंग्स में आपको देख सकते हैं दिख सकते हैं वहाँ क्वालिटी केयर मतलब क्वालिटी केयर दे रहे क्वालिटी केयर कॉम्प्रहेंसिव केयर पेशेंट को दे रहे उस टाइम क्या होगा नीड मोर स्किल्ड नर्सेस फॉर दैट है ना मोर स्किल्ड नर्स दे कैन ओनली गिव व्हाट इज क्वालिटी केयर इज इट एग्जाम यू नो आई एम प्रॉमिसिंग आई विल बी गिव क्वालिटी केयर द एम्प्लॉयर कैन एबल टू गिव है ना क्वालिटी केयर दे नीड एम्प्लॉय कैन गिव दैट क्वालिटी केयर दे विल बी व्हाट गाइड द पीपल. ओके अब दैट इज व्हाट इज हैपनिंग स्किल्ड पर्सन इज नीडेड ना स्किल्ड नर्स स्किल्ड डॉक्टर्स है ना एंड एक्सपीरियंस्ड पीपल इज नीडेड फॉर टू डिलीवर दैट क्वालिटी केयर दैट इज आल्सो चैलेंजेस फॉर द नर्सेस एंड नाउ वी यू कैन सी वन चैलेंज दैट इज कोविड-19 है ना कोविड-19 ना कोविड-19 वी कैन सी दैट कोविड-19 पैंडेमिक के बारे में सबको पता है ना हाउ टू हैंडल अभी तक हम लोग कोई मेडिसिन को पता नहीं किया है ना मेडिसिन नहीं आया है ना इनको कंट्रोल में करने के लिए कोई कैन सी दैट इज स्प्रेडिंग एवरीवेयर. अब हमको इन पीडियाट्रिक डिपार्टमेंट पीडियाट्रिक एरिया में हम देखने के लिए कोविड-19 केस ऑल्सो इज इज इंक्रीजिंग एवरी डे बाई डे. अब उस टाइम में भी क्या होगा ना नर्सिस ऑल्सो गेटिंग बट स्ट्रेस एंड हाउ टू हैंडल दिस चिल्ड्रन है ना हाउ टू ऑक्यूपाई है ना हाउ टू मेनटेन दैट वन फैमिली सेंटर्ड केयर इन द पीडियाट्रिक डिपार्टमेंट. अब उस टाइम में भी क्या चाहिए द नर्स इज नीडेड स्पेशलाइज्ड एजुकेशन फॉर टू हैंडल इन दिस टाइप ऑफ केसेस. ओके टुडे वी हैव डिस्कस व्हाट टुडे वी हैव डिस्कस रिगार्डिंग इन द इमरजेंस चैलेंजेस इन पीडियाट्रिक नर्सिंग. ओके पीडियाट्रिक केयर इमरजेंस चैलेंज में क्या होगा अपकमिंग चैलेंजेस. ओके हम ऑलरेडी आई डिस्कस दैट व्हाट मेडिकल स्पेशलिटी केयर्स है ना स्पेशलिटी केयर्स आई सेड दैट एंड इसके बाद क्या होगा इंक्रीजिंग नंबर ऑफ चेंजिंग प्रोफेशन दैट इज अ नॉर्मल नॉर्मल चैलेंजेस. ओके एंड नेक्स्ट यू कैन सी इंक्रीजिंग नंबर ऑफ साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम एथिकल डिसीजन मेकिंग मोरल डिलेमास लीगल इश्यूज रिलेटेड टू चाइल्ड केयर चाइल्ड इलनेस एंड एम्फसाइज ऑफ क्वालिटी केयर ना क्वालिटी केयर हम लोग फोकस करने के लिए फॉर एग्जाम्पल ऑल्सो फोकसिंग challenges for pediatric nurses and increasing number of pediatric COVID-19 patients. Okay. I hope everyone understand regarding this topic, emergency challenges in pediatric nursing. And if you have any doubt, you can contact me and I will be clarifying that.